सबसे पहले ये वाले साउंड इफेक्ट्स सुनो। सो ये वाले साउंड इफेक्ट्स का यूज कर काफी लोग अपने इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब पर लाखों में व्यूज लेकर आ रहे हैं। तो आप भी अपने वीडियो में लाखों में व्यूज लाना चाहते हो तो अब भी ये फ्री पे मेरे गूगल ड्राइव लिंक से डाउनलोड कर लो। मैंने लिंक बायो में डाल दिया है। और मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाना है यह जरूर बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।